अच्छा دا مسله چې د دې ټوخی راځي د دې ته ټوخی چې بیا تبه راځي صحیح ده او دا ټوخی څونه مودې لري دی والا دوه میاشتې عمر صحیح ده دا ډایرکټ دا ټوخی داسې आवाज کوي بیا صحیح ده او دا आवाज مسلسل کور کې کوي که نه مسلسل بیا کوي خوب دوران خوب دوران هم داسې کوي چې خوبوله یې ځوان کړه کنټرول انساني نه کوي چې دا مکمل داسې خوبوله کوي خوبوله یې داسې بیا उस तबीयत से लगेगा उस मक्के में तबीयत से लगेगा उस ब्याह को टोकाई ना दे रहा मुकम्मल खत्म शो अच्छा और यो को दीवाना वो दादी तो शुमानो की यारा बोझ न वजह जुड़ी को माजगो बोझ न वजह जुड़ी ये कानून वही माजगो टोकाई या इंग्लिश में साइकोजेनिक कफ हुई और उर्दू के या पख्तो के माजगो टोकाई हुई दादी असल की टोकाई न दी दे दपारा नोर सा इलाज जरूरत निश्ता दादी सीने वाला इलाज खबरों को सीने इलाज मतलब दादी ची दादी सीने एक्स्ट्रा दा नोर टेस्टों में जरूरत निश्ता दादी दबार नदी स्कैन जरूरत दे सही दा मुकम्मल बराबर दे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दाची कम दवाई लिखम दोदरे हफ्ते वो इस्तेमाल है खो दादी नोर शिदुरे चिदी दादी मोबाइल दा शिदुरे मददे वाला खत्माई रोरो हाँ अपल गेम क्रिकेट फुटबॉल दा शिदुरे वो कई और शुमारो था और जिको शुमारो था जिको बाहर लोग हो भी गए क्रिकेट गेम होना आगा खैर दे समझता नहीं था वो दादी नूर दादी हाजी ना उस बोल इंशाल्लाह ना की और दीवानी लग तवज्जो हो ज्यादा करता है अखपल तवज्जो हो ज्यादा करता है बस नूर वो कमर बराबर शी दादी मशहूर वाला मसला था सुखपल है बतले वो पहला ची दादी लगा आगा साई बंदे दा अकॉर्डिंग टू मदर और बरसर टोखाई रखला टोखाई अगर स्पेसिफिक टोखाई ना वाखा तो दादी चिकम साई बंदे दा और बोझ रख लो आगे दरअसल दादी लासे को ये तम वही साइकोजेनिक कफ लवजदा की बार दा उस हम मामूली लगे आ रही सागे सरों के लगे तकलीफ तो दादी साइकोजेनिक दादी इलाज चला दादी मुंह प्लाचे अकल बच्चे बांधी तवज्जो बोझाते यो खुदा दे मोबाइल और कार्टून और दे रहे फोन हमजाल साथे खा खबर दे और दे पजे आउटडोर एक्टिविटीज द गेम्स और दाशी दुना ज्यादा है दे सर अक्सर मशुमारों के दावी गमों क्लिनिक के ओपीडी पे अक्सर दासी मशुमान रही साइकोजेनिक कफ सर